दोस्तों आज हम लेके आए हैं आपके लिए एस सुप्रीम प्लस 7.2 वर्लपूल वॉशिंग मशीन। तो इसके फीचर्स और इसकी डिटेलिंग जानने के लिए हमारी वीडियो को एंड तक देखिए। तो दोस्तों ये है वर्लपूल की एस सुप्रीम प्लस 7.2 kg। आप देख सकते हैं एस सुप्रीम प्लस 7.2 kg। ये वॉशिंग मशीन है जो कि आपकी वॉशिंग के लिए सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जो वो आपकी वॉशिंग के लिए बहुत ही कारगर है। और इसके कुछ नए फीचर्स वर्लपूल ने दिए हैं, हम वो सारे फीचर्स देखेंगे। अभी पहले इसकी वारंटी और कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं। तो इसकी वारंटी की बात करते हैं तो ये मार्केट में कुछ ही मशीन्स आ रही हैं जिनके साथ 5 ईयर की वारंटी आ रही है, मोटर वारंटी। आप देख सकते हैं ऑन वॉश मोटर एंड प्राइम रिमूवर। जो इसके अंदर प्राइम होता है अंदर मोटर के आसपास के पार्ट्स पे, उसकी रिमूविंग की और इसकी मोटर की वारंटी जो है वो 5 ईयर्स है। और 2 ईयर्स वर्लपूल इसकी होम सर्विस भी दे रहा है 2 ईयर्स के लिए। सो 2 ईयर्स की कंप्लीट वारंटी एंड 5 ईयर्स की मोटर वारंटी, जो कि सबसे अच्छी चीज है। अगर आप LG या सैमसंग की कोई भी वॉशिंग मशीन लेंगे तो उसमें आपको 2 साल की ही वारंटी मिलती है। दूसरा, हम आपको इसकी कुछ और डिटेलिंग बताना चाहेंगे। दोस्तों ये है इसका वॉश टब। अगर आप इसके वॉश टब की बात करेंगे तो ये देखिए, ये सर्कुलर दिया हुआ है। बाकी वॉशिंग मशीन में आप देखेंगे वो एलिप्टिकल शेप में, रेक्टेंगुलर, सो डिफरेंट टाइप्स की शेप्स होती हैं। उसमें कोई आयत होता है, कोई वर्ग होता है, कोई और अलग तरह की आकृति वाला होता है, लेकिन ये सर्कुलर है। सो सर्कुलर में क्या होता है कि आपकी मोटर पे लोड बहुत कम पड़ता है, क्योंकि इसमें गोल गोल बस उसको घूमना होता है। बाकी में क्या है कि वो कॉर्नर्स बने होते हैं तो आपके कपड़े कॉर्नर्स में टकराते हैं। इसमें ऐसा नहीं होगा। तो इसमें जो RPM है मोटर का वो 1400 है, जो कि बहुत ही बेस्ट है मार्केट में। अगर मैं आपको इसके और फीचर्स दिखाता हूं तो आप ये देखिए, इसके वॉश टब में ये कुछ ब्रशेस लगे हुए हैं, जो कि आपके जिद्दी मैल जो लगा होता है कपड़ों में, स्टेन्स, दाग लगे होते हैं, उनको एकदम ढंग से क्लीन करता है। ये देखिए, ये इसका डर्ट कलेक्टर है जो कि अच्छी क्वालिटी का है एक। ये आप क्लीन करते रहते हैं, आपको पता होगा। जो ये लोग यूज करते हैं, जिनको नहीं पता तो उनको मैं बता देता हूँ कि ये रिमूव हो जाता है और इसको आप क्लीन कर सकते हैं। और ये जो इसके ब्रशेस हैं ये काफी अच्छे हैं, जो कि आपके गंदे मैल को छुटाने के लिए बहुत हेल्पफुल है। इसके साथ देखिए दोस्तों, ये एरियल का एक सैशे भी दे रहे हैं वॉश करने के लिए। तो ये आजकल सारी वॉशिंग मशीन्स में एरियल वाले दे ही रहे हैं, तो इसकी बात हम नहीं करेंगे। हम आपको इसके ब्रशेस दिखा देते हैं। ये देखिए इसका स्पिनर कैसा है। इसका स्पिनर कुछ इस तरह का है कि यहाँ पे आपको पानी पूरा भर जाएगा। इसमें टब वाटर लेवल के निशान मार्किंग हो रखी है इधर, तो आप मार्किंग देख सकते हैं कहाँ तक आपको पानी भरना है और आप इसको यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा यूज है। तो अब अगर हम बात करते हैं इसके लिड की, तो इसका लिड कुछ इस डिजाइन में बनाया हुआ है कि अगर आपको कॉलर्स पे या कुछ जिद्दी स्टेन लगा हुआ है, आपको वो कपड़ों को अलग से सोप लगा के ब्रश करना होता है, तो आप इसी पे कपड़े रख के यहीं पे उसको क्लीन कर सकते हैं इजीली। और अगर आप बहुत थोड़े से कपड़े धो रहे हैं या फिर आपको स्पिनर में से कुछ कपड़े जो सोक हो चुके हैं उनको उठा के धूप में डालना होता है, तो आप इजीली इस पे कैरी करके जा सकते हैं। इसकी क्वालिटी काफी अच्छी है। और जो इसका ग्लास है ये दोस्तों, ये रिमूवेबल है, ये एडजस्टेबल, ये आप रिमूव कर सकते हो। देखिए यहाँ पे इसमें पॉइंट्स बने हुए हैं जहां पे ये फिक्स्ड है, तो ये निकल भी सकता है। तो ये बहुत ही फ्लेक्सिबल है। इसमें यहाँ पे कुछ होल्स हैं, अगर आप यहीं पे वॉश करेंगे तो पूरा का पूरा जो आपका सोप है वो अंदर चला जाएगा, तो उससे कुछ दिक्कत नहीं होने वाली। बाकी हम आपको दिखा देते हैं, ये वाटर के लिए है। अगर आप इधर कर देंगे तो वॉशर में जाएगा, अगर आप इधर कर देंगे तो ये स्पिन टब में जाएगा पानी। ये यहाँ पे पानी का कनेक्शन हो जाता है, एक टैप में लगता है और एक यहाँ पे लगेगा पाइप का सिरा। बाकी इसके जो ये कंट्रोल्स हैं हम आपको दिखा देते हैं। ये किस टाइप की आपको वॉशिंग करनी है, डेलिकेट, हैवी और नॉर्मल, तो ये उसके लिए है। अगर आप देखेंगे, ये देखिए, ये हैवी, नॉर्मल और डेलिकेट 3 ऑप्शन दिए हुए हैं। कपड़ों के हिसाब से जैसे भी आपके कपड़े हैं आप इसको सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आते हैं, ये इसका टाइमर है कि आपको जितने भी आपके गंदे कपड़े हैं, जितने हिसाब से जितनी देर के लिए आपको उन्हें धोना है, जितना टाइमर उसमें सेट करना है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं डर्ट लेवल के हिसाब से। ये दोस्तों आपका ड्रेन और वॉश के लिए, अगर आप
वॉशिंग कर रहे हैं तो इसको वॉश पे सिलेक्ट करके रखेंगे। जब आपके कपड़े धुल चुके हैं इस टब में और आपको पानी ड्रेन आउट करना है इस टब में से, वॉश वाले टब में से, तो आप क्या करेंगे, इसको ड्रेन पे सिलेक्ट कर देंगे। जैसे ही आप इसको ड्रेन पे सेट करेंगे तो क्या होगा, आपका पूरा पानी ड्रेन पाइप से निकल जाएगा जो कि नीचे की तरफ है, वो हम अभी आपको दिखाएंगे। ये इसका स्पिनर के लिए है जो कि कपड़े सुखाने के लिए, कपड़ों को सोक करने के काम आता है। ये सेट हो जाएगा आपका, इसमें टाइमर दिया हुआ है आपको कितनी देर के लिए उनको स्पिन करना है, तो ये इजीली आप सेट कर सकते हैं। वो ऑटोमेटिकली एक नॉब है, ये टाइमर चलता रहता है और वो जैसे ही अपने टाइम पे ऑफ पे पहुंचता है वो बंद हो जाता है। आपको इसका स्पिनर भी दिखा देते हैं। ये बाकी स्पिनर्स की तरह ही है, इसमें कुछ नया नहीं है, तो इसमें हम कुछ ज्यादा बताने नहीं वाले। ये बस आपको गोल करेगा, बस ये बताएंगे कि इसका आरपीएम बहुत ज्यादा है और इसमें कुछ शावर टाइप की एक शेप दी हुई है, आप देखेंगे यहाँ पे। तो इससे क्या होगा कि आपके इसमें भी यहाँ पे होल्स दिए हुए हैं इस लिड में, तो इनसे क्या है कि अगर आपके कपड़ों में कुछ स्मेल है तो वो भी क्लीन हो सकती है इजीली। तो इसका जो आरपीएम है बहुत ही फास्ट है, आरपीएम बहुत हाई है, ऐसा मार्केट में अवेलेबल नहीं है वर्लपूल के अलावा, तो ये बेस्ट है स्पिन के केस में भी। अब बात करते हैं इसके ड्रेन पाइप की। ये दोस्तों इसका ड्रेन पाइप है, आप देख सकते हैं। तो ये यहाँ पे लगाने की जगह है, इसको निकाल सकते हैं, वॉश हो गया तो उसके बाद इसको वापस से लगा सकते हैं। ये इसका इलेक्ट्रिक वायर है जो आप इसको कहीं पे कनेक्ट कर सकते हैं, जहाँ पे भी आपका ऑप्शन दिया हुआ है। बाकी ये पीछे से पूरा कवर्ड है, ये प्लास्टिक का है। बॉटम जो आपकी मोटर को चेक करने के लिए या क्लीनिंग के लिए यूज किया जा सकता है। खोलो इसको कभी भी इजीली और इजीली सेट कर दो। बाकी बॉडी इसकी काफी अच्छी है, एकदम हैवी ड्यूटी बना हुआ है। तो इसमें टायर्स भी हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा, इसमें टायर्स लगे हुए हैं, इजीली आप इसको इधर उधर मूव कर सकते हैं। इसमें व्हील्स लगे हुए हैं तो आपको मूवमेंट में भी कोई इशू नहीं होने वाला। तो दोस्तों अब आते हैं इसके कंक्लूजन पे। हमारे हिसाब से अगर आप ये वॉशिंग मशीन लेते हैं तो वारंटी के हिसाब से इसको हम एक प्लस साइन देते हैं। इसके स्पिनर के लिए, इसके आरपीएम के लिए हम इसको एक प्लस साइन देते हैं। ये मार्केट में आप जाएंगे तो आपको 9,500 to 10,000 के अराउंड पड़ेगी, जो कि बहुत कॉस्टली नहीं है। इसका जो कैपेसिटी है वो 7.2 kg है, जो कि जस्ट 0.8 kg कम है 8 किलो वाली मशीन से। अगर आप 8 किलो वाली मशीन लेंगे तो आपको 12 से 13,000 या 15,000 की पड़ेगी, और जबकि ये आपको मात्र 9,500 में पड़ सकती है। अभी हम लेके आए हैं इसको तो ये हमें 9,500 की पड़ी है। डिस्क्रिप्शन लिंक में जाके आप इसको परचेज भी कर सकते हैं अमेजोन या फ्लिपकार्ट से। तो हम इसको एक प्लस साइन देते हैं, आप इसके लिए जा सकते हैं। थैंक यू।